નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ અગિયાર વિષય છે હિન્દી તેમાં બીજા સેમેસ્ટરનો પાઠ પંદર આ પાઠનું નામ છે બાજ લોગ આ પાઠના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબ્સ્ક્રાઇબ કરો વિડિયો લાઈક કરો શેર કરો અને બેલ નોટિફિકેશન આઇકોન ઓન કરો જેથી આગળના દરેક નવા વિડીયોની નોટિફિકેશન તમારા મોબાઈલની સ્ક્રીન પર મળી શકે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો શરૂ કરીએ ધોરણ અગિયાર વિષય છે હિન્દી તેમાં બીજા સેમેસ્ટરમાં પાઠ પંદર આ પાઠનું નામ છે બાજ લોગ સ્વાધ્યાય તેમાં પેલો પ્રશ્ન નિમ્ન લેખિત ગયે વિકલ્પો મે સે સહી વિકલ્પ ચૂનકર પ્રશ્નો કે ઉત્તર દીજે પ્રશ્ન એક નો પેલો પ્રશ્ન બાજ લોગ ઝુંડ બનાકર કિસકે પાસ બેઠતે હે તો જવાબમાં આવશે ઓપ્શન ખ અલાઉ पूरा वाक्य में जवाब लखे तो लोग झंड बनाकर अलाव के पास बैठते हैं। प्रश्न बाज़ लोग किसे आशीष देते है झुंड में त्यार पची तो बाज लोग के उबड़ खाबड़ पेड़ों तक धरती की गहराइयों से क्या उमड़ आते हैं तो जवाब माउस ऑप्शन है पानी का सोते प्रश्न नंबर बे निम्नलिखित प्रश्नों के एक-एक वाक्य में उत्तर दीजिए पहला प्रश्न कवियत्री किन्हें बाझ लोग कहती है जवाब कवियत्री इन गरीब लाचार और कठोर परिश्रम करने वाले मजदूर को बाझ लोग कहती है जो अपने श्रम से दुष्कर कार्य कर दिखाते हैं पर समाज में उन्हें कोई महत्व नहीं दिया जाता बीजो प्रश्न बाझ लोग किसको आशीष देते हैं जवाब बाझ लोग अलाव में जलती हुई और कड़कड़ाती ठंड में उन्हें ऊर्जा देने वाली आग को आशीष देते हैं प्रश्न सारी कैसे रहते हैं? जवाब सारी बाजिया हार कर भी बाद निश्चित और अलमस्त रहते हैं चौथो तो प्रश्न बाज लोग झुंड बनाकर कहा बैठते हैं? जवाब बाजलोग आग तापने के लिए झुंड बनाकर अलावों के चारों तरफ बैठते हैं प्रश्न नंबर त्रन निम्नलिखित प्रश्नों के दो दो वाक्यों में उत्तर लिखिए पहला प्रश्न प्रस्तुत कविता में किस वर्ग के समाज का वर्णन किया गया है जवाब बड़ी बड़ी योजनाओं और निर्माण कार्यों को पूरा करने में गरीब लाचार कड़ी मेहनत करने वाले मजदूरों का प्रमुख योगदान होता है पर वे इसके श्रेय से वंचित रह जाते हैं बाजलोक कविता में इसी सर्वहारा मजदूर समाज का वर्णन किया गया है बीजो प्रश्न जहाँ भी बचीए वह जीती रहे से क्या तात्पर्य जवाब जहाँ भी बची है वह जीती रहे कविता की कड़ी कवयत्री ने अग्नि को लक्ष्य करते कहा आग ऊर्जा का प्रतीक है गरीब लाचार मजदूर आशावादी होते हैं उन्हें राय में पर्वत के दर्शन होते हैं इसीलिए वे बुझती हुई आग के जीवित रहने बची रहने की कामना करते हैं मजदूरों का जीवन ही ऊर्जा का पर्याय है तीजो प्रश्न पानी के सोते कहाँ से निकलते हैं कैसे पानी के सोते धरती के अंदर बहुत गहराई में स्थित होते हैं। मजदूरों को फावड़े चलाकर अथक परिश्रम करने के पश्चात धरती की गहराई तक पहुंचना संभव होता है मजदूरों के प्रयास से धरती की गहराई से पानी के सोते निकलते है त्यारछी प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित प्रश्नों के पांच छो वाक्यों में उत्तर दीजिए पहला प्रश्न बाज लोग कहीं के नहीं होते यह कहने के पीछे कवयत्री का आशय क्या है जवाब गरीब लाचार और कड़ी मेहनत करने वाले बाज लोगों का अपना कोई नहीं होता वे महत्वपूर्ण चीजों का निर्माण करते हैं, पर उनके कार्यों की सराहना कोई नहीं करता उन्हें ऐसा कोई व्यक्ति नहीं मिलता जिसे वे अपना कह सके लोगों को केवल उनकी मेहनत से वास्ता होता है काम पूरा होने के बाद लोगों के लिए उनका कोई उपयोग नहीं रह जाता जिनके लिए उन्होंने खून पसीना एक किया उन्हें लिए, उनके लिए वे अस्तित्व रहित हो जाते हैं इसीलिए कवियत्री कहती है कि बाज लोग कही के नहीं होते बीजो प्रश्न सारी बाजिया हार कर भी बाज लोग अलमस्त क्यों कहलाते हैं जवाब गरीब लाचार और कड़ी मेहनत करने वाला बाद लोग अपने परिश्रम के बल पर दुनिया में चमत्कारों का सर्ज... सर्जन करते हैं अनेक महत्वपूर्ण चीजों का निर्माण करने पर भी उनका श्रेय दूसरों को दे दिया जाता है अपने किसी भी निर्माण से उनका न मोह होता है और न वे उस पर गर्व करते हैं अपने किसी निर्माण का मालिक बनने की उन्हें चाह नहीं होती अपनी मजदूरी के सिवाय वे और कुछ पाने की इच्छा नहीं रखते वे जानते हैं कि उन्हें अपने अपना कहने वाला कोई नहीं है उनसे काम लेने के बाद उन्हें कोई नहीं पूछेगा इसलिए अपने बल पर जीने वाला बाज लोग अलमस्त रहते हैं त्यार प्रश्न नंबर पांच आशय स्पष्ट कीजिए पेलू छे बाज लोग सारी बाजिया हार कर भी होते हैं अलमस्त बाजीगर बाज लोग मेहनत मजदूरी करने अपना जीवन पायन करते हैं वे मेहनत करके बड़े बड़े काम कर जाते हैं इसमें बड़ी बड़ी इमारतों तथा पुलों आदि का निर्माण भी शामिल होता है लेकिन इनको अपने किए गए कार्यों पर गर्व नहीं होता इनका श्रेय दूसरों को लेते देख भी इन्हें कोई कष्ट नहीं होता श्रेय न पाने पर भी ये मजदूर बेफिक्र रहते हैं इन्हें किसी बात की चिंता नहीं होती और ये हर हाल में अलमस्त होते हैं વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં આપણે ધોરણ અગિયાર વિષય છે હિન્દી તેમાં બીજા સેમેસ્ટરનો પાઠ પંદર તેમના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ પાઠ નો સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ સોળના સ્વાધ્યાયની અંદર ત્યાં સુધી આવજો